हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे सोरियन कोल्ड सिरप के बारे में, जो ठंड और उससे जुड़े हुए लक्षणों के लिए बहुत यूज़फुल होती है। जैसा कि इसके यूज़ से नाक बंद होना और छींक आना, नाक बहना और आँखों में से पानी आना और बॉडी पर हल्का सा बुखार और बॉडी पेन होना। और बात करें इसके डोसेज की, तो डोसेज में ये एडल्ट में 5 to 10 ml देनी चाहिए, दिन में से 2 से 3 टाइम। और बच्चों में 2.5 to 5 ml दिन में से 2 से 3 टाइम।